दोस्तों बाज़ का तो आपके सलेंसर में कंचा वगैरह या कोई कंकर वगैरह गिर जाता है, तो अगर आपको दिखाई दे तो सलेंसर खोलने के बगैर आप जो है ना आसानी के साथ इसको निकाल सकते हैं। बिल्कुल आसान तरीका है। तो मेरे पास सेल्फ़ी मौजूद है, सिर्फ मैंने 30 रुपये की ली है और आप भी ले सकते हैं। और इसको मैं लगाऊंगा अपनी फ़िंगर पर। पहले इस पर सुराख कर लेता हूँ, इस पर सुराख करके अपनी फ़िंगर पर लगा लेता हूँ। अगर दूर हो तो आप किसी स्टिक वगैरह से लगा कर कंचे के ऊपर रख के थोड़ा सा उसको जोड़ के उसको निकाल सकते हैं। अभी मैंने फ़िंगर ऊपर रखी है तो चिपट जाएगा इसके साथ, बिल्कुल लिपट चुका है बिल्कुल ये कंचा। और बाहर निकाल लिया है मैंने। और ये मांस वगैरह भी उतार देती है क्योंकि कल्फ़ी काफ़ी ज़्यादा मजबूत होती है। तो इसको पानी के साथ उतारना है हमने, ठीक है ना। पानी के साथ इसको मैं उतार लेता हूँ जल्दी से। तो पानी के साथ जब मैं उतारूँगा इसको तो मांस वगैरह जो है ना फ़िंगर का वो नहीं उतरेगा। तो ये छोटी सी वीडियो थी कंचा निकालने की, या कोई कंकर वगैरह हो आप आसानी के साथ निकाल सकते हैं। ऐसी वीडियो के लिए सब्सक्राइब कर दें और हमारे चैनल को लाइक भी कर दें।